Welcome, students. Our next topic is the poem The Voice of the Rain, written by Walt Whitman. In this poem, the rain is talking and saying something to the poet. There is the voice of the rain. This is a very strange thing in this poem. Let's read. And who art thou? Said I to the soft falling shower, which, strange to tell, gave me an answer, as here translated. Art here means are, thou means you. मीन्स पोइट कहते हैं कि हल्की सी बारिश से उन्होंने जब पूछा कि तुम कौन हो, तब एक स्ट्रेंज चीज़ होती है, एक अजीब सी चीज़ होती है कि रेन उनको आंसर करती है। आई एम द पोएम ऑफ द अर्थ, सेड द वॉइस ऑफ द रेन। तो रेन ने उनको कहा कि मैं धरती की कविता हूँ, धरती की पोएम हूँ। एटर्नल आई राइज, impalpable out of the land and the bottomless sea, upward to heaven, whence vaguely formed altogether, changed and yet the same. Eternal means unending or immortal. Impalpable, something that cannot be touched. Whence means from where. Vaguely means not clear. Bottomless means baseless, and here its meaning is very deep. अब वो कहते हैं कि अब वो रेन कहती है कि मैं इमॉर्टल हूँ, मैं हमेशा रहती हूँ, और जब मैं ज़मीन से ऊपर आती हूँ तो मैं इनविजिबल होती हूँ, क्योंकि रेन तब वेपर फॉर्म में होती है और वो गहरे समुद्र से ऊपर आती है, और अर्थ से जब ऊपर आती है तो उसे कोई टच नहीं कर सकता। फिर मैं आसमान, हेयर हेवन मीन्स आसमान की तरफ जाती हूँ और वहाँ पर एक अनक्लियर शेप लेती हूँ। मीन्स अब उसकी शेप चेंज हो जाती है, मीन्स वो अब क्लाउड बन जाती है। बट वो कहती है कि अब भी मैं वही हूँ, पानी की ड्रॉप। मैं शेप्स चेंज कर रही हूँ लेकिन अभी भी मैं वही हूँ। आई डिसेंड टू लेव द ड्रॉट्स, atomies, dust layers of the globe, and all that in them without me were seeds only, latent, unborn. Descend means to fall down, drought means dryness, सूखा, atomies means tiniest parts, lave to wash or to bathe, latent means hidden. फिर उसके बाद मैं नीचे रेन बनकर गिरती हूँ, बारिश बन के गिरती हूँ, और सारी ग्लोब की जो ड्राइनेस है, जो टाइनीस्ट छोटे से छोटे पार्टिकल्स हैं, और सारी जो लेयर्स की डस्ट है उनको धो डालती हूँ। मीन्स जब सब कुछ साफ साफ हो जाता है और ज़मीन के अंदर जो सीड्स हैं वो मेरे गिरने के बाद ही ग्रो हो सकते हैं, जो मेरे बगैर ज़मीन में सीड्स बनकर ही छिपे रह जाएंगे। रेन कहती है कि मेरी इतनी ज़रूरत है सीड्स को भी कि अगर मैं नहीं गिरूंगी तो वो ज़मीन के अंदर ही छिपे रह जाएंगे। एंड फॉर एवर, बाई डे एंड नाइट, आई गिव बैक लाइफ टू माई ओन ओरिजिन एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई इट। एंड रेन फादर कहती है कि मैं दिन रात कॉन्टिन्यू चलती रहती हूँ, मेरी जर्नी एंडलेस जर्नी है। जब बारिश होती है तो ज़मीन के अंदर सारा पानी जमा हो जाता है और फिर नदियों के थ्रू वो समुद्र में जाता है, और फिर अगेन इवेपोरेशन होती है, और फिर से वाइट वाटर साइकिल है वो चलता रहता है, और सारी चीज़ें साफ़ हो जाती हैं। ड्रॉट, सीड्स एक्सेट्रा, जिन चीज़ों को पानी की ज़रूरत होती है, इसी साइकिल, वाटर साइकिल के थ्रू सभी की पानी की जो नीड है वो पूरी होती है। एंड नेक्स्ट लाइन्स, for song issuing from its birthplace after fulfillment, wandering, wrecked or unwrecked, duly with love returns. Wrecked and unwrecked means whether care for or not. अब इन लाइंस में पोइट अपने सॉन्ग्स को रेन के साथ कंपेयर करते हैं। वो कहते हैं कि
पहले वो सॉन्ग को लिखते हैं फिर उसे गाते हैं, मीन्स वो अब खुद को सॉन्ग का जो है वो बर्थ प्लेस मानते हैं। लोग उनके सॉन्ग को बहुत पसंद करते हैं, डिफरेंट प्लेसेस पे जाके कॉन्सर्ट करते हैं, वो बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस देते हैं, उनको लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। लेकिन अगर कुछ लोग उन्हें पसंद ना भी करें तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो अपनी खुशी के लिए गाते हैं और लोग उनको पसंद करते हैं, उनका वेलकम करते हैं जब वो जहाँ जाते हैं, तो यही उनका रिवॉर्ड है। जैसे रेनफॉल होने से सारा साफ साफ दिखने लगता है, बहुत सी चीज़ों की नीड्स पूरी होती है, और मीन्स रेनफॉल एक इनरिस्पॉन्सिबल चीज़ है जिसके बगैर रहना बहुत मुश्किल है। और ये क्या है, ये रेनफॉल का रिवॉर्ड है, ये बारिश का रिवॉर्ड है कि सबको उसकी इतनी ज़रूरत रहती है। सो स्टूडेंट्स, दिस वाज द पोएम। थैंक यू।